एनटीपीसी में स्टेशन मास्टर के लिए हम अति किए, मेरिट में जाके गिरे। और फिर हम दरोगा का भी 2 बार से हम अति कर रहे हैं। उन्होंने पता न कहा जाता कि किस्मत में नहीं खेवा वही, और ये गुंडागर्दी किया है। स्टेशन लोको पायलट में 5696 सीट किस हिसाब से दिया। हम नरेंद्र मोदी जी और अश्विनी वैष्णव जी से हाथ जोड़कर सभी मीडिया भाई और देखी रहोगे कर रहे हैं कि इसमें सीट बढ़ाया जाए, कुछ गरीब छात्र पर ध्यान दिया जाए। क्यों ऐसे कर रहे हैं? कितना कष्ट से लड़का यहाँ पर तैयारी करता है। दिखना पहाड़ी मुसल्लापुर बाजार समिति, क्या कोई गलत है तो आप लोग बताइए। टेक्नीशियन का सीट एक भी नहीं है, ये कहाँ का जायज है? कहते हैं 2 करोड़ रोजगार, कहाँ गया 2 करोड़?